दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे Xiaomi का जो एयर कंप्रेसर है। इससे अपन हवा भर सकते हैं। साइकिल हुई, बाईसाइकिल हुई, जो भी है, स्कूटी वगैरह, मोटरसाइकिल आपकी जो भी है, बाइक, कार, उन सब में आप इससे एयर भर सकते हो। अब इसकी बात कर लेते हैं, इसका वेट कितना है। तो ये है में 500 ग्राम्स का वेट मिल जाता है आपको, जो कि एक काफ़ी ठीक ठाक वेट है। आप इसको कहीं पे भी ले जा सकते हो, पोर्टेबल है। अब बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की। तो ये आपको ऑनलाइन मार्केट में मिलता है 2500 रुपये की प्राइस में, 2500 रुपीज़ में, जो कि काफ़ी अच्छा है। जैसी वीडियो थी आज की, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लो।